पुलिस के गाड़ी की आवाज, 108 की आवाज, एम्बुलेंस, एक कुत्ते की आवाज, जो कुत्ते के पत्थर मारते हैं। ये है पापा की आवाज। पापा क्या बोला? पापा ए पापा आवा आवा पापा आवा। जब पापा बीच रास्ता में गाड़ी रोक के घर पे जाते तो बेटा क्या बोलता मम्मी से? अभी तो सब रहती है, बेटा को मारते, बेटा कैसा रोता है? बेटा को रोते समय पापा चले जाते हैं, बेटा रोना बंद करता, पापा को किस तरह बताता है? ले ले ले, आवाज मस्त निकाल यार। ये दे दो पापा वाला। आवो पापा आवो। तो मम्मी पापा आ गया है। मुझे समझ में आ गया पापा ही वाला है। थोड़ा इधर आइए, इधर आइए। मुँह खोलिए। हाँ फूक मारी फूक। आवा मम्मी को नहीं बुलाना। हाँ, ऐसा।